डॉक्टर अहमद रियाज के रहने वाले मशहूर आर्थोपैडिक सर्जन गुजरे हैं उनकी अबहा में एक मेडिकल कॉन्फ्रेंस थी उन्होंने वहां पे मुकाल पढ़ना था जाके उन्होंने खुद ये वाकया लिखा मेरे एजाज में कॉन्फ्रेंस बुलाई गई अबहा में और मैंने वहां पे जाके अपना मुकाल पेश करना था मैं रियाज से उड़ा अबहा एयरपोर्ट से पहले पहले मौसम खराब हो गया मुझे ताइफ पे उतरना पड़ा अब मैं बड़ा परेशान था कि मेरे एजाज़ में एक मीटिंग रखी गई है फ़्लाइट तइफ चली गई है वहाँ पे एयरपोर्ट लम्बा चौड़ा वाक्य मुख्तर करके बता रहा हूँ उन्होंने बहुत सी बातें इसमें भी जिक्र की हैं उन्होंने कहा मैंने वहाँ पे ताइफ एयरपोर्ट पे कहा कोई ऐसा बंदोबस्त करें कि अब हाँ चला जाए जहाज है उन्होंने कहा यह मुमकिन नहीं सोलह घंटे से पहले जाए चार पाँच घंटे बाद इनका सफ़र था वहाँ पर मुकाल पड़ना था तो उन्होंने कहा प्राइवेट टैक्सी करा लें और चले जाएँ चंद घंटे का फासला आप इन टाइम पहुंच जाएंगे खैर उन्होंने टैक्सी पकड़ी और वो वाह के लिए निकल गई कहते हैं एक तो रस्ते में प्यारा खराब हुआ पूरा सारे का सारा मौसम खराब हुआ उसकी वजह से त्यारा वहां पे ग्राउंड हो गया अब मैं निकला हूं कुछ देर बाद सड़क के ऊपर भी मौसम खराब हो गया अब सड़क के ऊपर जब मौसम खराब हुआ एकदम अंधेरा छा गया इतने बादल मैंने कभी अपनी जिंदगी में ना देखे बिल्लाहर गाड़ी को एक कस्बे के साइड पे लगा दिया कि ये मौसम खत्म होता है तो मैं गाड़ी चला पाऊंगा वरना तो एक्सीडेंट हो जाएगा और हालत बड़ी बुरी है मोबाइल चार्ज ही नहीं है बैटरी लो हो चुकी है मैंने दरवाजा खटकाया एक बूढ़ी सी औरत निकली उसको कहा अम्मा जी मैं मुसाफिर हूं उसने कहा अंदर आ जाइए उसने मेरे लिए खाने का भी इंतजाम किया चाय भी दी कुछ देर बाद मैंने देखा माँ जेरे लब कुछ बुढ़ है कुछ बोलती है मैंने पूछा अम्मा जी क्या मामला है कहा ये जो बच्चा सोया हुआ ना इसकी हड्डियों में एक ऐसा मरद है अल्लाह ताला ने जिंदगी में हर दुआ सुन ली है मैं बड़ी नातवा हूं मैं बड़ी कमजोर हूं मैं बड़ी गरीब हूं इसका इलाज पूरे मुल्क में सिर्फ एक डॉक्टर कर सकता है मैं रब से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला कोई वसाइल और असबाब पैदा फरमा मैं उस डॉक्टर की फीस दे दू मैं उसके पास रियाज जा सकू अम्मा जी उस डॉक्टर का क्या नाम है उस डॉक्टर का नाम अहमद है मुझे सारे इलाके के डॉक्टरों ने कहा इस बच्चे का ऑपरेशन सिर्फ वही कर सकता है और उसी के ऑपरेशन से इसको शिफा मिलने का इम्कान है डॉक्टर अहमद कहते हैं है, रोना शुरू हो गया मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया मेरा जहाज क्यों कर वहां पे खड़ा हुआ मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया मेरी गाड़ी क्यों इस मां के दरवाजे के सामने रुकी तो मेरे दिल से यह ख्याल आई ये मेरे दिल से यह आवाज आई इस माँ की दुआ को रब ने ऐसा सुने कि डॉक्टर अहमद को कान से पकड़कर इस माँ के दरवाजे पे खड़ा कर दी है और डॉक्टर अहमद कहते हैं मैंने उसको कहा मैं ही डॉक्टर अहमद हूं तो वो औरत खुशी से अल्लाह के रूबरू सजदे में गिर गई और कहने लगी पर ये अल्फाज तो अम्बिया के वलम भी दुआई का रबी शकिया अल्लाह कभी हम आपसे दुआ करने के बाद आपसे मांगने के बाद महरूम न रहे कहती अम्मा जी ने वही अल्फाज कहे अल्लाह पूरी जिंदगी जो भी दुआ की आपने कबूल कर लिया आज डॉक्टर को भी पकड़ के मेरे घर पे ले आए फिर डॉक्टर ने उस बच्चे का ऑपरेशन किया अल्लाह ताला ने उसको शिफा दी आप दुआ को मामूली समझते हम बिया की बात नहीं है अलिया की बात नहीं है और दुआ तो अल्लाह ताला कई मरतबा गुनागारों के हक में ऐसी पूरी करता आप रह जाएंगे। मैं की है गुनागार और मेरे भाइयों जब भी दुआ किया करो अल्लाह की कसमिया भी बता रहा हूं मोदो लंबा इनशा रात के दरूस में अगर मौका मिला तो ये लोगों से रखेंगे अगर तुम चाहते हो तुम्हारी दुआएं कबूल होना तुम अपने भाइयों के लिए दुआ किया करो तुम अपने रिश्तेदारों के लिए दुआ किया करो अपना दिल बड़ा करो अपना दिल ही बड़ा करने की बात है अल्लाह मेरे फला भाई का मसला हल कर दे अल्लाह मेरे फला दोस्त का मसला हल कर दे अल्लाह मेरे फलां रिश्तेदार का मसला हल कर दे ये दिल बड़ा करोगे आसमान से एक फरिश्ता नादिल होगा वो अल्लाह का भी मिसली तेरे लिए भी ऐसा ही है जो दुआ करते रहोगे आपके हक में कबूल होती रहेगी और दुआ गुनागार के हक हाँ में भी कबूल होती है और गुनागारों की भी कबूल होती है ये वाकया बयान करके अपनी बात को खत्म करूंगा इसी तरह सऊदीया का एक शहरी है उसने ये वाक खुद लिखा भी और इंटरव्यूज भी दिए टीवी पे आके कि मुझे एक रात खाब आई कि इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उमरा करवाओ सही वाक्य इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उमरा कराओ कहा एक दिन हा भाई मैंने इग्नोर किया चलती फिरती हाब है दूसरे दिन फिर हाब आई, तीसरे दिन फिर हाब आई। कहा मैं हैरान था मुझे आज तक ऐसी हाब नहीं आई नंबर भी बताया जाता है कहा मैंने बिल्ला हर तीसरी चौथी मरतबा के बाद नंबर डायल कर दिया नंबर डायल किया आगे से एक अरबी बद्दू ने उठाया मैंने उसको कहा मुझे ख्वाब आती है कि मैं तुझे उम्र कर उसने कहा मैं जब से पैदा हूं मैंने हाना काबा नहीं देखा चल फोन रख फोन रख लिया कहा मैं ओला के पास तबीर वाले मुआबरीन के पास किया उनसे पूछा ये क्या मामला है उन्होंने कहा यह अल्लाह का, अल्ला का हुक्म है हाब अल्लाह की तरफ से भी होते हैं और शैतान की तरफ से भी होते हैं जो रूहानी हाब होते हैं महबरीन को उनका पता चल जाता है कि यह अल्लाह का हुक्म है या शैतान की तरफ से कहा अल्लाह का, अल्ला का हुक्म है इसको उमरा करवा कहा फिर मैं उस बंदे के पीछे पड़ गया वो बंदा कहता है मैं पचास साठ साल से सऊदी अरब रहता हूं मैंने आज तक खाना काबा नहीं देखा तू मुझे कहां पे उमरा करवाता है चल बंद कर कहा बिल्ला हर एक दिन मुझे कहने लगा मैं बार बार उसको कॉलें करता रहा अगर तू मुझे फाइव स्टार पैकेज लेके देगा वहां पे फाइव स्टार होटल होते हैं ये है मैंने सुना हुआ ऐसे ऐसे ये सारी फैसिलिटीज देता है मुझे यहाँ से गाड़ी पिक करने आएगी मेरे घर के बाहर से ये जो भी उसने ख्वाहिशात रखी कहा मैंने कहा सारा खर्चा मेरे दिन में तू बस हाँ कर एहराम पहन नीयत कर कहा गाड़ी भी बेच दी फाइव स्टार का इंतजाम भी कर दिया कहा फिर मैं उसके समरा हो गया और मैं गौर करने लगा अल्लाह ने मुझे क्यों इसको हमराह कराने की ड्यूटी लगाई है कहता है कि बद्दू जो सिगरेट भी पीता है और जिसकी आदत भी दाढ़ी के बगैर है और कोई हरकत भी ऐसी नहीं मैंने देखी कि जिसकी वजह से उसका नाम मुझे ख्वाब में आए समझ नहीं आई का उमरा करके निकल गए तो निकलने के बाद जब दरवाजे पे पहुंचा तो कहने लगा आज तक अल्लाह का घर तो नहीं था देखा लेकिन आज देख ली है तो दिल की कफ़ीयत बदल गई है जरा कुछ देर आप वेट कर सकते हैं ये एक्स्ट्रा मैं आपसे कुछ टाइम मांगता मुझे एक आध घंटा दे दीजिए मैं आपके सामने सजदा करना चाहता हूँ कहा जब उसने ये अलफाज कहे मेरे दिल की कफियात बदल गई मैंने जाना था फौरी लेकिन मैंने कहा कर ले कहा आधा घंटा हो गया सजदे में पड़ा था पौना घंटा हो गया सजदे में पड़ा था मैं परेशान हो गया जाके उठाया रूह पर कर चुकी थी कहा फिर मुझे समझ आई अल्लाह ने मुझे क्यों भेजा ये बंदा यहाँ पे फोत की हुआ हालत है सजदा में अल्लाह की बारगाह में कहा मैं उसको लेके आया उसके गुसल का इंतजाम किया उसके मोहल्ले में पहुंचा उसके इलाके में पहुंचा बात फैल गई कि फला फला हालत सजदा में फोत हो गया खाना काबा के अंदर कहा मैंने उसकी बीवी से उसके हवाल का पता किया उसके बच्चों से मुझे हर एक ने यही कहा कि नमाज भी कभी पढ़ता था कभी नहीं था पढ़ता घर में अक्सर नमाजें पढ़ा करता था सिगरेट पीता था कभी खाना काबा नहीं गया कोई खास मस्जिद से गहरा ताल्लुक नहीं था कहता जब मैं निकलने लगा मुझे समझ नहीं आई ये सारा का सारा वाक्य क्या है कहा एक औरत बा ने मुझे इशारा किया उनके घर के करीब से गुजर रहा था इशारा किया रुक जाओ मुझे पता लगा तुम लोगों के बारे में इसकी सीरत का पूछते हो मैं तुम्हें एक बात बताती हूं कहने लगी मैं औरत बेवा हूं और मेरा एक यतीम बच्चा है इस बंदे की कोई खूबी हो या ना हो लेकिन एक खूबी ऐसी थी ये अपने घर के लिए तरबूज लाता था शमूलियां जो बर्गर टाइप होती हैं अरब में रोटियां दही बोतल दूध जब भी लेके आता था, था अपने घर के लिए मेरे घर के दरवाजे के सामने रख जाता था कि यहां पे एक यतीम बच्चा रहता है अल्लाह की कसम इस बंदे ने आज तक मेरी शक्ल को भी नहीं देखा इसकी रूटीन थी मुझे पता लग जाता था मैं दरवाजा खोलती थी वो सामान उठा लेती थी हमारा गुजर बसर चल जाता था जब ये बात होती थी तो मैं अल्लाह के सामने रो के दुआ करती थी अल्लाह इस बंदे का हाथमा बिल खैर कर अल्लाह इस बंदे का हाथमा बिल खैर कर दे अल्लाह ने उसको सजदे की हालत में मौत दी किसी के लिए दुआ करने से उसको सजदे में मौत दे दी तो वो औरत जिसकी दुआ से उसको में मौत आई है उसकी अपनी दुआएं कैसी होंगी और उसके अपने लिए क्या कुछ अल्लाह ने तैयार किया होगा मेरे भाइयों आप दुआ करते हैं मैं अपने भाई को अल्लाह साहब के ऊपर करोड़ों राममत होगा फरमाए और दिल में कंजूसी आ जाए अपने भाई के लिए दोस्त के लिए दुआ करें शायद उसको दे देगा मुझे नहीं देगा ये कंजूसी भी खत्म कीजिए लोगों के लिए भी दुआ किया कीजिए अल्लाह के सामने अपने हाथों को दर -दर की ठोकरें मत खाइए डॉक्टर अहमद रियास के रहने वाले मशहूर आर्थोपैडिक सर्जन गुजरे उनकी अबहा एक मेडिकल कॉन्फ्रेंस थी उन्होंने वहां पे मुकाल पढ़ना था जाके उन्होंने खुद ये वाकया लिखा मेरे एजाज में कॉन्फ्रेंस बुलाई गई अबहा में और मैंने वहां पे जाके अपना मुकाल पेश करना था मैं रियाज से उड़ा अबहा एयरपोर्ट से पहले पहले मौसम खराब हो गया मुझे ताइफ पे उतरना पड़ा अब मैं बड़ा परेशान था कि मेरे एजाज में एक मीटिंग रखी गई है फ्लाइट ताइफ चली गई है वहां पर एयरपोर्ट लंबा चौड़ा वाक्य मुख्तसर करके बता रहा हूं उन्होंने बहुत सी बातें इसमें भी जिक्र की हैं उन्होंने कहा मैंने वहां पे ताइफ एयरपोर्ट पे कहा कोई ऐसा बंदोबस्त करें कि अबहा चला जाए जहाज ही उन्होंने कहा यह मुमकिन नहीं सोलह घंटे से पहले जाए चार पांच घंटे बाद इनका सफर था वहां पर मुकाला पड़ना था तो उन्होंने कहा प्राइवेट टैक्सी करा लें और चले जाए चंद घंटे का फासला आप इन टाइम पहुंच जाएंगे खैर उन्होंने टैक्सी पकड़ी और वो अबहा के लिए निकल गई कहते हैं एक तो रस्ते में प्यारा खराब हुआ पूरा सारे का सारा मौसम खराब हुआ उसकी वजह से त्यारा वहां पे ग्राउंड हो गया अब मैं निकला हूं कुछ देर बाद सड़क के ऊपर भी मौसम खराब हो गया अब सड़क के ऊपर जब मौसम खराब हुआ एकदम अंधेरा छा गया इतने बादल मैंने कभी अपनी जिंदगी में ना देखे बिलाहर गाड़ी को एक कस्बे के साइड पे लगा दिया कि ये मौसम खत्म होता है तो मैं गाड़ी चला पाऊंगा वरना तो एक्सीडेंट हो जाएगा और हालत बड़ी बुरी है मोबाइल चार्ज ही नहीं है बैटरी लो हो चुकी है मैंने दरवाजा खटकाया एक बूढ़ी सी औरत निकली उसको कहा अम्मा जी मैं मुसाफिर हूं उसने कहा अंदर आ जाइए उसने मेरे लिए खाने का भी इंतजाम किया चाय भी दी कुछ देर बाद मैंने देखा माँ जेरे लब कुछ बुढ़ है कुछ बोलती है मैंने पूछा अम्मा जी क्या मामला है कहा ये जो बच्चा सोया हुआ ना इसकी हड्डियों में एक ऐसा मरद है अल्लाह ताला ने जिंदगी में हर दुआ सुन ली है मैं बड़ी नातवा हूं मैं बड़ी कमजोर हूं मैं बड़ी गरीब हूं इसका इलाज पूरे मुल्क में सिर्फ एक डॉक्टर कर सकता है मैं रब से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला कोई वसाइल और असबात पैदा फरमा मैं उस डॉक्टर की फीस दे दू मैं उसके पास रियाज जा सकू अम्मा जी उस डॉक्टर का क्या नाम है उस डॉक्टर का नाम अहमद है मुझे सारे इलाके के डॉक्टरों ने कहा इस बच्चे का ऑपरेशन सिर्फ वही कर सकता है और उसी के ऑपरेशन से इसको शिफा मिलने का इम्कान है डॉक्टर अहमद कहते हैं मैं जारो के तार रोना शुरू हो गया मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया मेरा जहाज क्यों कर वहां पे खड़ा हुआ मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया मेरी गाड़ी क्यों इस माँ के दरवाजे के सामने रुकी तो मेरे दिल से ये ख्याल आई ये मेरे दिल से ये आवाज आई कि इस माँ की दुआ को रब ने ऐसा सुने कि डॉक्टर रहमत को कान से पकड़कर इस माँ के दरवाजे पे खड़ा कर दी है और डॉक्टर रहमत कहते हैं मैंने उसको कहा मैं ही डॉक्टर अहमद हूं तो वो औरत खुशी से अल्लाह के रूबरू सजदे में गिर गए कहने लगी पर यह अल्फाज तो बिया के अवलम भी दुआ शकिया दुआ करने के बाद आप से मांगने के बाद महरूम न जिंदगी जो भी दुआ की आपने कबूल कर लिया डॉक्टर को भी पकड़ के मेरे घर पे ले आए फिर डॉक्टर ने उस बच्चे का ऑपरेशन किया अल्लाह उसको शिफा दी आप दुआ को मामूली समझती की बात नहीं है अलिया की बात नहीं है और दुआ तो अल्लाह ताला कई मरतबा गुनागारों के हक में ऐसी पूरी करता है आप हैरान रह जाएंगे मैं उम्मतियों की वाकयात इसलिए सुना रहा हूं कि आपने अम्बिया के उलिया और सुल्हा के वाकत तो सुने हुए लेकिन ये बातें लोगों से महब हो जाती है गुनागार और मेरे भाइयों जब भी दुआ किया करो अल्लाह की कसम कुलिया भी बता रहा हूं मोदो लम्बा इनशा रात के दुरूस में अगर मौका मिला तो ये तफसील से रखेंगे अगर तुम चाहते हो तुम्हारी दुआएं कबूल होना तुम अपने भाइयों के लिए दुआ किया करो तुम अपने रिश्तेदारों के लिए दुआ किया अपना बढ़ा करो अपना दिल बड़ा करो अपना दिल ही बड़ा करने की बात है अल्लाह मेरे फला भाई का मसला हल कर दे अल्लाह मेरे फला दोस्त का मसला हल कर दे अल्लाह मेरे फला रिश्तेदार का मसला हल कर दे ये दिल बड़ा करोगे आसमान से एक फरिश्ता नावे होगा वो अल्लाह का भी मिसली तेरे लिए भी ऐसा ही है जो दुआ करते रहोगे आपके हक में कबूल होती रहेगी और दुआ गुनागार के हक हाँ में भी कबूल होती है और गुनागारों की भी कबूल होती है ये वाकया बयान करके अपनी बात को खत्म करूंगा इसी तरह सऊदीया का एक शहरी है उसने ये वाकया खुद लिखा भी और इंटरव्यूज भी दिए टीवी पे आके कि मुझे एक रात खाब आई कि इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उमरा करवाओ सही वाक्य इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उमरा कराओ कहा एक दिन हा भाई मैंने इग्नोर किया के, चलती फिरती हाब है दूसरे दिन फिर हाब आई, तीसरे दिन फिर हाब आई। कहा मैं हैरान था मुझे आज तक ऐसी हाब नहीं आई नंबर भी बताया जाता है कहा मैंने हर तीसरी चौथी मरतबा के बाद नंबर डायल कर दिया नंबर डायल किया आगे से एक अरबी बद्दू ने उठाया मैंने उसको कहा मुझे खाब आती है कि मैं तुझे उम्र कर उसने कहा मैं जब से पैदा हूं मैंने हाना काबा नहीं देखा चल फोन रख फोन रख लिया कहा मैं ओला माँ के पास तबीर वाले मुआबरीन के पास गया उनसे पूछा ये क्या मामला है उन्होंने कहा यह अल्लाह का हुक्म है अल्लाह की तरफ से भी होते हैं और शैतान की तरफ से भी हैं हैं जो रूहानी होते को उनका पता चल जाता है कि यह अल्लाह का हुक्म है या शैतान की तरफ से कहा अल्लाह का हुक्म है इसको उमरा करवा कहा फिर मैं उस बंदे के पीछे पड़ गया वो बंदा कहता है मैं पचास साठ साल से सऊदी अरब रहता हूं मैंने आज तक खाना काबा नहीं देखा तू मुझे कहां पे उमरा करवाता है चल बंद कर कहा बिल्ला हर एक दिन मुझे कहने लगा मैं बार बार उसको कॉलें करता रहा अगर तू मुझे फाइव स्टार पैकेज लेके देगा वहां पे फाइव स्टार होटल होते हैं ये है मैंने सुना ऐसे ऐसे ये सारी फैसिलिटीज देता है मुझे यहाँ से गाड़ी पिक करने आएगी मेरे घर के बाहर से ये जो भी उसने ख्वाहिशात रखी कहा मैंने कहा सारा खर्चा मेरे दिन में तू बस हाँ कर एहराम पहन निकाह से नीयत कर कहा गाड़ी भी बेच दी फाइव स्टार का इंतजाम भी कर दिया कहा फिर मैं उसके समरा हो गया और मैं गौर करने लगा अल्लाह ताला ने मुझे क्यों इसको हमराह कराने की ड्यूटी लगाई है कहता है कि बद्दू जो सिगरेट भी पीता है और जिसकी आदत भी दाढ़ी के बगैर है और कोई हरकत भी ऐसी नहीं मैंने देखी कि जिसकी वजह से उसका नाम मुझे ख्वाब में आए समझ नहीं आई का उमरा करके निकल गए तो निकलने के बाद जब दरवाजे पे पहुंचा तो कहने लगा आज तक अल्लाह का घर तो नहीं था देखा लेकिन आज देख ली है तो दिल की कफ़ीयत बदल गई है जरा कुछ देर आप वेट कर सकते हैं ये एक्स्ट्रा मैं आपसे कुछ टाइम मांगता मुझे एक आध घंटा दे दीजिए मैं आपके सामने सजदा करना चाहता हूँ कहा जब उसने ये अल्फाज कहे मेरे दिल की कफियात बदल गई मैंने जाना था फौरी लेकिन मैंने कहा कर ले कहा आधा घंटा हो गया सजदे में पड़ा था पौना घंटा हो गया सजदे में पड़ा था मैं परेशान हो गया जाके उठाया रूह परवास कर चुकी थी कहा फिर मुझे समझ आई अल्लाह ने मुझे क्यों भेजा ये बंदा यहाँ पे फोत की वह हालत है सजदा में अल्लाह की बारगाह में कहा मैं उसको लेके आया उसके गुसल का इंतजाम किया उसके मोहल्ले में पहुंचा उसके इलाके में पहुंचा बात फैल गई कि फला इबला हालत सजदा में फोत हो गया खाना काबा के अंदर कहा मैंने उसकी बीवी से उसके हवाल का पता किया उसके बच्चों से मुझे हर एक ने यही कहा कि नमाज भी कभी पढ़ता था कभी नहीं था पढ़ता घर में अक्सर नमाजें पढ़ा करता था सिगरेट पीता था कभी खाना काबा नहीं गया कोई खास मस्जिद से गहरा ताल्लुक नहीं था कहता जब मैं निकलने लगा मुझे समझ नहीं आई ये सारा का सारा वाक्य क्या है कहा एक औरत बा पर्द ने मुझे इशारा किया उनके घर के करीब से गुजर रहा था इशारा किया रुक जाओ मुझे पता लगा तुम लोगों के बारे में इसकी सीरत का पूछते हो मैं तुम्हें एक बात बताती हूं कहने लगी मैं औरत बेवा हूं और मेरा एक यतीम बच्चा है इस बंदे की कोई खूबी हो या ना हो लेकिन एक खूबी ऐसी थी ये अपने घर के लिए तरबूज लाता था शमूलियां जो बर्गर टाइप होती हैं अरब में रोटियां दही बोतल दूध जब भी लेके आता था, था अपने घर के लिए मेरे घर के दरवाजे के सामने रख जाता था कि यहां पे एक यतीम बच्चा रहता है अल्लाह की कसम इस बंदे ने आज तक मेरी शक्ल को भी नहीं देखा इसकी रूटीन थी मुझे पता लग जाता था मैं दरवाजा खोलती थी वो सामान उठा लेती थी हमारा गुजर बसर चल जाता था जब ये बात होती थी तो मैं अल्लाह के सामने रो के दुआ करती थी अल्लाह इस बंदे का हाथमा बिल खैर कर अल्लाह इस बंदे का हाथमा बिल खैर कर दे अल्लाह ताला ने उसको सजदे की हालत में मौत दी किसी के लिए दुआ करने से उसको सजदे में मौत दे दी तो वो औरत जिसकी दुआ से उसको सजदे में मौत आई है उसकी अपनी दुआएं कैसी होंगी और उसके अपने लिए क्या कुछ अल्लाह ने तैयार किया होगा मेरे भाइयों आप दुआ करते हैं मैं अपने भाई को अल्लाह हाफिज साहब के ऊपर करोड़ों रहमतों का नज़ूल फरमाए और दिल में कंजूसी आ जाए अपने भाई के लिए दोस्त के लिए दुआ करें अल्लाह शायद उसको दे देगा मुझे नहीं देगा ये कंजूसी भी खत्म कीजिए लोगों के लिए भी दुआ किया कीजिए अल्लाह के सामने अपने हाथों को फैलाइए दर दर की ठोकरे मत खाइए। डॉक्टर अहमद रियास के रहने वाले मशहूर आर्थोपैडिक सर्जन गुजरे हैं उनकी अबहा में एक मेडिकल कॉन्फ्रेंस थी उन्होंने वहां पे मुकाल पढ़ना था जाके उन्होंने खुद ये वाकया लिखा मेरे एजाज में कॉन्फ्रेंस बुलाई गई वहां पे जाके अपना मुकाला पेश करना था मैं रियाज से उड़ा अबहा एयरपोर्ट से पहले पहले मौसम खराब हो गया मुझे ताइफ पे उतरना पड़ा अब मैं बड़ा परेशान था कि मेरे एजाज में एक मीटिंग रखी गई है फ्लाइट ताइफ चली गई है वहां पे एयरपोर्ट लंबा चौड़ा वाक्य मुखसर करके बता रहा हूं उन्होंने बहुत सी बातें इसमें भी जिक्र की हैं उन्होंने कहा मैंने वहां पे ताइफ एयरपोर्ट पे कहा कोई ऐसा बंदोबस्त करें कि अबहा चला जाए जहाज उन्होंने कहा ये मुमकिन नहीं सोलह घंटे से पहले जाए चार पाँच घंटे बाद इनका सफर था वहां पे मुकाल पड़ना था तो उन्होंने कहा प्राइवेट टैक्सी करा लें और चले जाए चंद घंटे का फासला आप इन टाइम पहुंच जाएंगे खैर उन्होंने टैक्सी पकड़ी और वो अबहा के लिए निकल गई कहते हैं एक तो रस्ते में प्यारा खराब हुआ पूरा सारे का सारा मौसम खराब हुआ उसकी वजह से त्यारा वहां पे ग्राउंड हो गया अब मैं निकला हूं कुछ देर बाद सड़क के ऊपर भी मौसम खराब हो गया अब सड़क के ऊपर जब मौसम खराब हुआ एक दम अंधेरा छा गया इतने बादल मैंने कभी अपनी जिंदगी में ना देखे बिल्लाहर गाड़ी को एक कस्बे के साइड पे लगा दिया कि ये मौसम खत्म होता है तो मैं गाड़ी चला पाऊंगा वरना तो एक्सीडेंट हो जाएगा और हालत बड़ी बुरी है मोबाइल चार्ज ही नहीं है बैटरी लो हो चुकी है मैंने दरवाजा खटकाया एक बूढ़ी सी औरत निकली उसको कहा अम्मा जी मैं मुसाफिर हूँ उसने कहा अंदर आ जाइए उसने मेरे लिए खाने का भी इंतजाम किया चाय भी दी कुछ देर बाद मैंने देखा माँ जेरे लब कुछ बुढ़बुड़ाती है कुछ बोलती है मैंने पूछा अम्मा जी क्या मामला है कहा ये जो बच्चा सोया हुआ है ना इसकी हड्डियों में एक ऐसा मरद है अल्लाह ताला ने जिंदगी में हर दुआ सुन ली है मैं बड़ी नातवा हूं मैं बड़ी कमजोर हूं मैं बड़ी गरीब हूं इसका इलाज पूरे मुल्क में सिर्फ एक डॉक्टर कर सकता है मैं रब से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला कोई वसाइल और असबाब पैदा फरमा मैं उस डॉक्टर की फीस दे दू मैं उसके पास रियाज जा सकू अम्मा जी उस डॉक्टर का क्या नाम है उस डॉक्टर का नाम अहमद है मुझे सारे इलाके के डॉक्टरों ने कहा इस बच्चे का ऑपरेशन सिर्फ वही कर सकता है और उसी के ऑपरेशन से इसको शिफा मिलने का इम्कान है डॉक्टर अहमद कहते हैं मैं हजारों के तार रोना शुरू हो गया मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया मेरा जहाज क्यों कर वहां पे खड़ा हुआ मैंने अपने सफर के ऊपर गौर किया मेरी गाड़ी क्यों इस मां के दरवाजे के सामने रुकी तो मेरे दिल से ये आई, ये ख्याल आई दिल से ये आवाज आई कि इस मां की दुआ को रब ने ऐसा सुने कि डॉक्टर रहमत को कान से पकड़कर इस माँ के दरवाजे पे खड़ा कर दी है और डॉक्टर रहमत कहते हैं मैंने उसको कहा मैं ही डॉक्टर अहमद हूं तो वो औरत खुशी से अल्लाह के रूबरू सजदे में गिर गई और कहने लगी पर ये अल्फाज तो बिया के हैं अवलम भी दुआ शकिया कभी हम आपसे दुआ करने के बाद आपसे मांगने के बाद महरूम न रहे कहती अम्मा जी ने वही अल्फाज कहे अल्लाह पूरी जिंदगी जो भी दुआ की आपने कबूल कर लिया डॉक्टर को भी पकड़ के मेरे घर पे ले आए फिर डॉक्टर ने उस बच्चे का ऑपरेशन किया अल्लाह उसको शिफा दी आप दुआ को मामूली समझते अम्बिया की बात नहीं है अलिया की बात नहीं है और दुआ तो अल्लाह ताला कई मरतबा गुनागारों के हक में ऐसी पूरी करता है आप हैरान रह जाएंगे मैं उम्मतियों की वाकयात इसलिए सुना रहा हूं कि आपने अमबिया के उलिया और सुल्हा के वाकियात तो सुने हुए लेकिन ये बातें लोगों से महब हो जाती हैं गुनागार और मेरे भाइयों जब भी दुआ किया करो अल्लाह की कसम एक उलिया भी बता रहा हूं मोदो लंबा इन रात के दुरूस में अगर मौका मिला तो ये तफसी से रखेंगे अगर तुम चाहते हो तुम्हारी दुआएं कबूल होना तुम अपने भाइयों के लिए दुआ किया करो तुम अपने रिश्तेदारों के लिए दुआ किया करो अपना दिल बड़ा करो अपना दिल ही बड़ा करने की बात है अल्लाह मेरे फला भाई का मसला हल कर दे अल्लाह मेरे फला दोस्त का मसला हल कर दे अल्लाह मेरे फला रिश्तेदार का मसला हल कर दे ये दिल बड़ा करोगे आसमान से एक फरिश्ता नादिल होगा वो अल्लाह का भी मिसली तेरे लिए भी ऐसा ही है जो दुआ करते रहोगे आपके हक में कबूल होती रहेगी और दुआ गुनागार के हक हाँ में भी कबूल होती है और गुनागारों की भी कबूल होती है यह वाक्य बयान करके अपनी बात को खत्म करूंगा इसी तरह सऊदीया का एक शहरी है उसने ये वाक्य खुद लिखा भी और इंटरव्यूज भी दिए टीवी पे आके कि मुझे एक रात खाब आई कि इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उमरा करवाओ सही वाक्य इस नंबर पे कॉल करो और इस बंदे को उमरा कराओ का एक दिन हाँ भाई मैंने इग्नोर किया कि चलती फिरती हाब है दूसरे दिन फिर हाब है, तीसरे दिन फिर हाब है। कहा मैं हैरान था मुझे आज तक ऐसी हाब नहीं आई नंबर भी बताया जाता है कहा मैंने हर तीसरी चौथी मरतबा के डायल कर दिया नंबर डायल किया आगे से एक अरबी बदू ने उठाया मैंने उसको कहा मुझे खाब आती है कि मैं तुझे उम्र कराऊ उसने कहा मैं जब से पैदा हूं मैंने हाना काबा नहीं देखा चल फोन रख फोन रख ये कहा मैं ओला माँ के पास तबीर वाले मुआबरीन के पास किया उनसे पूछा ये क्या मामला उन्होंने कहा यह अल्लाह का, अल्ला का हुक्म है हाब अल्लाह की तरफ से भी होते हैं और शैतान की तरफ से भी होते हैं जो रूहानी हाब होते हैं महबरीन को उनका पता चल जाता है कि यह अल्लाह का हुक्म है या शैतान की तरफ से है अल्लाह का, अल्ला का हुक्म है इसको उमरा करवा कहा फिर मैं उस बंदे के पीछे पड़ गया वो बंदा कहता है मैं पचास साठ साल से सऊदी अरब रहता हूं मैंने आज तक खाना काबा नहीं देखा तू मुझे कहां पे उमरा करवाता है चल बंद कर का बिल्ला हर एक दिन मुझे कहने लगा मैं बार बार उसको कॉलें करता रहा अगर तू मुझे फाइव स्टार पैकेज लेके देगा वहां पे फाइव स्टार होटल होते हैं ये है मैंने सुना वैसे ऐसे ये सारी फैसिलिटीज़ देता है मुझे यहाँ से गाड़ी पिक करने आएगी मेरे घर के बाहर से ये जो भी उसने ख्वाहिशात रखी कहा मैंने कहा सारा खर्चा मेरे जिम्मे तू बस हाँ कर एहराम पहन मै से नियत कर कहा गाड़ी भी बेच दी फाइव स्टार का इंतजाम भी कर दिया कहा फिर मैं उसके समरा हो गया और मैं गौर करने लगा अल्लाह ताला ने मुझे क्यों इसको हमराह कराने की ड्यूटी लगाई है कहता है कि बद्दू जो सिगरेट भी पीता है और जिसकी आदत भी दाढ़ी के बगैर है और कोई हरकत भी ऐसी नहीं मैंने देखी कि जिसकी वजह से उसका नाम मुझे ख्वाब में आए समझ नहीं आई का उम्र करके निकल गए तो निकलने के बाद जब दरवाजे पे पहुंचा तो कहने लगा आज तक अल्लाह का घर तो नहीं था देखा लेकिन आज देख ली है तो दिल की कफीयत बदल गई है जरा कुछ देर आप वेट कर सकते हैं ये एक्स्ट्रा मैं आपसे कुछ टाइम मांगता मुझे एक आध घंटा दे दीजिए मैं आपके सामने सजदा करना चाहता हूँ कहा जब उसने ये अल्फाज कहे मेरे दिल की कफियात बदल गई मैंने जाना था फौरी लेकिन मैंने कहा कर ले कहा आधा घंटा हो गया सजदे में पड़ा था पौना घंटा हो गया सजदे में पड़ा था मैं परेशान हो गया जाके उठाया रूह परवास कर चुकी थी कहा फिर मुझे समझ आई अल्लाह ने मुझे क्यों भेजा ये बंदा यहाँ पे फोत क्यों वह हालत है सजदा में अल्लाह की बारगा में कहा मैं उसको लेके आया उसके गुसल का इंतजाम किया उसके मोहल्ले में पहुंचा उसके इलाके में पहुंचा बात फैल गई कि फला इबन फ हालत सजदा में फोत हो गया खाना काबा के अंदर कहा मैंने उसकी बीवी से उसके हवाल का पता किया उसके बच्चों से मुझे हर एक ने यही कहा कि नमाज भी कभी पढ़ता था कभी नहीं था पढ़ता घर में अक्सर नमाजें पढ़ा करता था सिगरेट पीता था कभी खाना काबा नहीं गया कोई खास मस्जिद से गहरा तल्लुक नहीं था कहता जब मैं निकलने लगा मुझे समझ नहीं आई है सारा का सारा वाक्य क्या है कहा एक औरत बा ने मुझे इशारा किया उनके घर के करीब से गुजर रहा था इशारा किया रुक जाओ मुझे पता लगा तुम लोगों के बारे में इसकी सीरत का पूछते हो मैं तुम्हें एक बात बताती हूं कहने लगी मैं औरत बेवा हूं और मेरा एक यतीम बच्चा है इस बंदे की कोई खूबी हो या ना हो लेकिन एक खूबी ऐसी थी ये अपने घर के लिए तरबूज लाता था शमूलियां जो बर्गर टाइप होती हैं अरब में रोटियां दही बोतल दूध जब भी लेके आता था, था अपने घर के लिए मेरे घर के दरवाजे के सामने रख जाता था कि यहां पे एक यतीम बच्चा रहता है अल्लाह की कसम इस बंदे ने आज तक मेरी शक्ल को भी नहीं देखा इसकी रूटीन थी मुझे पता लग जाता था मैं दरवाजा खोलती थी वो सामान उठा लेती थी हमारा गुजर बसर चल जाता था जब ये बात होती थी तो मैं अल्लाह के सामने रो के दुआ करती थी अल्लाह इस बंदे का हाथ खैर कर अल्लाह इस बंदे का हाथ खैर कर दे अल्लाह ताला ने उसको सजदे की हालत में मौत दी किसी के लिए दुआ करने से उसको सजदे में मौत दे दी तो वो औरत जिसकी दुआ से उसको सजदे में मौत आई है उसकी अपनी दुआएं कैसी होंगी और उसके अपने लिए क्या कुछ अल्लाह ने तैयार किया होगा मेरे भाइयों आप दुआ करते हैं मैं अपने भाई को अल्लाह हाई साहब के ऊपर करोड़ों रहमतों का नज़ूल फरमाए और दिल में कंजूसी आ जाए अपने भाई के लिए दोस्त के लिए दुआ करें अल्लाह शायद उसको दे देगा मुझे नहीं देगा ये कंजूसी भी खत्म कीजिए लोगों के लिए भी दुआ किया कीजिए अल्लाह के सामने अपने हाथों को फैलाइए दर दर की ठोकरें मत खाइए